चला ना देखा देवराम भोपा जी आज भी अपन की बात ना हां हां चला देर में गिरा डाला दीदी चलो देवरो छेटी दिखे रे घणी देर चलते चलते घबरा गया आपी ने घणो छेटी यार अधिक फूलदार है अरे वाह दिख रही चंडी रगड़ा बड़ी थोड़ी थोड़ी हां रे उठी से हां यार छेटी तो घणो हां उठी से वैसे करवा डूंगरी है हां मंगरो भी है यार हां यार चला जी चला उठी आगे दिखा देवरो आगे रानी है ये ठीक है गोपा जी ने लो फाड़ू रान तेरा काम गोपा जी